ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਮੇਰੇ 'ਚ ਤਾਕਤ ਸੀ, ਜੋ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਿਲੋਂ ਜਾਨ ਨਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਇਨਸਾਨ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹਨੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਮੈਂ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਆ, NGO 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੂਵਮੈਂਟ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਯੂਥ ਵਿੰਗ 'ਚ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾਰੇ ਲਾ ਕੇ ਬੈਰੀਗੇਡ ਤੱਕ ਮਾਰਨ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮਸਲੇ ਸਮਝਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਸਮਝਾਂ। ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਮਸਲੇ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਜੋ ਜੋ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 4-5 ਸਾਲ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੋਰ ਸਮਝਾਂਗਾ, ਉਹਦੇ ਹੱਲ ਸਮਝਾਂਗਾ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਠਹਿਰਾਵਾਂਗਾ, ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਕਰੋ ਜੀ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਐਂ ਕਰ ਲਓ ਜੀ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਣੇ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਲੱਗਦੇ। ਚਲੋ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਲਿਆਓ, ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਲਿਆਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੋਚਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਛੱਡ ਕੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਭੱਜ ਰਿਹਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਲਓ ਵੀ ਤੂੰ ਨਾ ਜਾ, ਤੇਰਾ ਕੀ ਕਰ ਲਈਏ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਹੱਕ ਦੇ ਪਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਕਤ 'ਚ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਕਤ 'ਚ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ। ਅਤੇ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਇੱਕ ਇਵੈਂਟ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਆਮ ਸਪੀਚਾਂ 'ਚ ਬੋਲਿਆ, 800-800 ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਨਾ ਪਾਇਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ, ਸੰਘਰਸ਼ ਲੈ ਖੜਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਲੜੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਲੜਦਾ ਪੰਜਾਬ ਬਚਾਉਣ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮੁੜ ਸੁਣ। ਈਵਨ ਐਡਮ ਸਮਿਥ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੈਪੀਟਲਿਜ਼ਮ ਦੇ ਫਾਦਰ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ, ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਅਤੇ ਸੜਕਾਂ, ਇਹ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਰਕਾਰ ਕਰੇ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਯੂਥ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਨੇ, ਅਧਿਕਾਰ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਨਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਗਲਤ ਰਾਹ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਤਿਆਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਬੜਾ ਹੀ ਇੰਥੂਜ਼ਿਆਸਟਿਕ ਯੂਥ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬੜੀ ਜਾਨ ਆ। ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੋਰ ਲਓ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਗੁੰਡਾਗਰ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੋਰ ਲਓ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੈਂਗਸਟਰ ਬਣਾ ਲਓ। ਕਿਉਂ ਬਣਦਾ ਇਨਸਾਨ, ਕਿਉਂ ਚੱਲਦਾ ਉਸ ਰਾਹ 'ਤੇ? ਕਿਉਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੀ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਕਿਸਾਨੀ ਡੁੱਬਦੀ ਜਾਂਦੀ, ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਕਿੱਥੇ, ਮੈਂ ਕਨੇਡਾ ਭੱਜਾਂ, ਮੈਂ ਕਰਾਂ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਆਸਾਨ ਰਸਤਾ ਲੱਭਦਾ, ਜੋਸ਼ੀਲਾ ਰਸਤਾ ਲੱਭਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਕ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਤਰ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਏਰੀਏ 'ਚ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਲੀਡਰ ਮਿਲੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਸਨੂੰ ਸੰਗਤ ਮਿਲੀ, ਉਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਪਏ। ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਰਾਹ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਸਪੋਰਟਸ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਹੁਨਰ ਨੂੰ ਚਮਕਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਉਹ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਜਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਜਿਸ ਏਰੀਆ 'ਚ ਹੈ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਿਗਰੀਆਂ ਉੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮਿਲਣ, ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਸਕਿਲਿੰਗ ਨਾ ਮਿਲੀ। ਅਤੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਵੈਨ ਆਈ ਵਾਸ ਪਲੇਇੰਗ ਫੋਰ ਇੰਡੀਆ, ਵਨ ਆਫ ਦ ਰੀਜ਼ਨਸ ਆਈ ਵਾਸ ਪਲੇਇੰਗ ਫੋਰ ਇੰਡੀਆ, ਆਈ ਯੂਸ ਟੂ ਥਿੰਕ ਵੈਨ ਦਿਸ ਯੂਸ ਟੂ ਗੈਟ ਹਾਰਡ ਦਰ ਵਾਈ ਐਮ ਆਈ ਡੂਇੰਗ ਇਟ, ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰੋਬਲੀ ਡੂਇੰਗ ਇਟ ਬਿਕੋਜ਼ ਬੈਕ ਇਨ ਮਾਈ ਵਿਲੇਜ, ਮੇਰੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਭਾਈ ਨੇ ਉਹ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮੈਡਲ ਵਗੈਰਾ ਜਿੱਤ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਊਂਗਾ, ਆਈ ਵਿਲ ਵਿਨ ਸਮਥਿੰਗ, ਆਈ ਵਿਲ ਓ ਪ੍ਰੋਬਲੀ ਦੇ ਵਿਲ ਫੀਲ ਦੈਟ ਇਫ ਹੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਇਟ ਫੋਰ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਕੈਨ ਆਲਸੋ ਡੂ ਥਿੰਗਸ। ਸੋ ਦੋਜ਼ ਵਰ ਮਾਈ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨਸ ਫਰੋਮ ਲੌਂਗ ਅਗੋ, ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਜਸਟ ਅ ਬਿਗਿਨ। Right, Smith, thank you so much for being on the show. Thank you so much for your time. Thank you, man. And I welcome you. I know last few days must have been very hectic for you. So thank you so much for taking out this time. Oh, it has been very hectic many years. And I'm feeling good that now I can revisit a lot of things and know what things I want to focus on. I know it's going to be more hectic for you. And we are, that's something we're going to talk about on the show as well. But let's start with the highlight. You contested elections for the first time. And I want to talk about that. How was your experience? It was great. Going to the people, I had 22 days. So after my ticket was announced, I went to the area. It has 127 villages. It has two cities, covering the whole place. And I believe the amount of anti-incumbency that there was against the Congress, and especially on this seat, we had a sitting MLA who did not want to contest. Yeah. Yeah. And I went there. The party sent me, seeing what I was doing for the policy making for Punjab in the last few years. And I was really passionate to take all of that to the ground, to make the poorest of the poor, to connect with them, sit with them, talk to them. If you have seen my campaign, it was more about listening. Yeah. So I was listening to them. I was having conversations. I have no problem with any kinds of questions. So I like talking to people. I like them to ask me as difficult as questions possible, because they make us learn. And I have spent so many years
trying to figure out the problems of Punjab and their solutions. My education has been about it. My social work journey has been about it. When I was playing for India, one of the reasons I was playing for India, I used to think when this used to get hard, that why am I doing it? I'm probably doing it because back in my village, mere pindanch, othe jede mere naal de bhai ne, oh nashe ch pae rahe ne. Yeah. Main lagda si ki main koi medal vagera jit ke leke aunga. I will win something. I will. Oh, probably they will feel that if he is doing it for India, we can also do things. So those were my inspirations from long ago, and this is just the beginning of the journey. You know, I agree with you, and jo tusi kya ki you want people to ask you tough questions, I think it's brilliant. And main dekhya bhi hai, you have always been open about, you know, ki if someone wanna organize a debate with me, I'm open to it. So I think it bahut hi brilliant, because जो लोग कंटेस्ट करते हैं वो थोड़ा शाय रहते हैं कि यू नो आई डोंट वांट अ डिबेट विद द अदर कंटेस्टेंट, बट आई थिंक इट्स ब्रिलियंट, इट्स वेरी वाइज ऑफ यू टू ओपनली थिंक अबाउट दीज थिंग्स कि ओके मैं कॉन्वर्सेशन करा अगर किसी दूसरे पार्टी के कैंडिडेट्स हैं, मे बी वी यू नो कम अप विद बेटर सोल्यूशंस फॉर द, बिकॉज एट द एंड वी आर ऑल वर्किंग टूवर्ड्स अ कॉमन गोल, राइट? बिल्कुल. मैं क्या पंजाब के पानिया का मसला हो, किसानी का मसला होगा, कल तीन खेती कानून वापस करवा 25 साल तो डुबदी किसानी तो ठीक नहीं होगी. बिल्कुल. आमदन तो हजे भी किसानों की घट रही है, लागत हजे भी बढ़ रही है, उपज हजे भी घट रही है, पिछले 11 साल तो लगातार उपज घट रही है पंजाब की. MSP कणक ते जीते जाने का डर हजे भी उन्ना ही है. बिल्कुल. सो उसका हल की है, इहदे उत्ते मैं सालों खुद काम किया, पंजाब दा जिहड़ा माफिया उसनू खत्म किवें कर, उस उत्ते काम किया. मैं तो चाहूँगा, मैं तो लोगों जाके कहता सीगा तुसीं वोटां पाणियां ना पाणियां, मैनूं पता तुसीं कांग्रेस ना औखे हो, तुसीं वोटां ना पायो. गल यह है कि मैं थोड़ा हल दस रहा, जिन्हों तक दोगे तो करा लो, आप थोड़ी कि मेरे तो कराओ. बिल्कुल. तो होर बहुत चीज़ा ने, यह आप मैं जो सीखा मेहनत करके सीखा, मैं दिन रात एक करके पंजाब उत्ते काम किया. तो मैं चाहना कि यह सारी कॉन्वर्सेशन लोगों जाए, ये गल्लां लोगों जान, लोग इस टॉपिक पर गल्लां करन, लोग पुछन सवाल मुश्किल लोगों, जो कहन कि साढ़े हक के पैसे कितने ने, निजी जेबां साढ़े सरकार के खजाने चाहे, सो वो हल करन. मैं तो एक एक पॉलिसी इन्ना काम किया, मैं तो कि किस कितने किमें पंजाब को पैसा आ सकता, कितने कितने लगाना है. आम आदमी पार्टी वाले लगता है कि 30,000 करोड़ सैंड माइनिंग चो आएगा, मैं वेट कर रहा कट के दिखा. मैं पूछागा कि कितने है. आई थिंक अकाउंटेबल ठहराना किसी भी पार्टी नू, किसी भी इंडिविजुअल नू बहुत जरूरी है. मैं मलोट का रहने वाला, आई टोल्ड यू, तो मैं एक ये चीज़ देखी कि वी डोंट होल्ड आर लीडर्स अकाउंटेबल. आई थिंक ये बहुत ही डेंजरस स्टेट टू बी इन है, वेर यू डोंट होल्ड जिन्होंने लोगों ने बनाया, इट्स इंपॉर्टेंट टू होल्ड दैम अकाउंटेबल, राइट? बिल्कुल. देखो पर लोगों ने अकाउंटेबल रखा भी है, इस बार रिजल्ट दिखाते हैं. बट 5 साल के दौरान भी अकाउंटेबल रखना बहुत जरूरी है. एग्जैक्टली. जी तुम गल की कॉन्वर्सेशन बड़ी जरूरी है यार, लीडर की है, बंदा ही है, साढ़े नाल ही है जी, असं उन्होंने सवाल क्यों नहीं पूछ सकते, असं उन्होंने गल क्यों नहीं कर सकते. मैं तो हर पंजाब लोगों को कहते भी पूछो यार, आप गल क्यों नहीं कर रहे, तुसी हर बंदे पुछो, आप डिबेट करिए पंजाब के मसलों, आप एक एक मसले का बेस्ट हल कढ़िए. असल में साढ़े सारे का समाज है ना, ये कोई किसी किसी पार्टी का नहीं, किसी लीडर का नहीं, कोई नवाब नहीं, कोई राजा नहीं, कोई राणा नहीं, ये तो हर अहम लोगों का पंजाब है. तो किसानी के की हल ने, ये चक देगा, वह चक देगा, हूँ आने वाला टाइम तू सा देख ली, तू देख ली, तो कुछ नहीं है ना अंदर, की करना किसानी का, तुम दसो जो साढ़े को हल है तो अभी दस दें, जे तो चक लिया तर लिया ना ही हल हो जाना तो फिर कर लेने, ठीक है, फिर तो हो गया, फिर तो सब कुछ हो चुके होया है ना. असल हल हर मुश्किल का उन्होंने समझ के मेहनत करनी पैंती. जिनी मेरे ताकत सी, जो मैं कर सकता सी, मैं अपने दिलों जान ना कर रहा. मैं लगता है कि मेरे वर्गे इंसान वास्ते जिन्हें किन्ने साल मैं ऑर्गनाइजेशन च काम किए, NGO काम किया, सोशल मूवमेंट्स काम किया, मैं कदम किसी पार्टी के यूथ विंग काम नहीं किया, मैं कोई नारे ला के बैरीगेड तक मारन वाले चु नहीं, मैं वाला बंदा ही नहीं है. मैं इसलिए काम किया कि मसले समझा, उन्होंने हल समझा, पढ़ाई की, पंजाब के मसले, देश के मसले समझने वास्ते की, उन्होंने हल कढ़ने वास्ते की. सो मैं जो जो करने की कोशिश की, जो मैं पिछले 4-5 साल काम किया, दिन रात एक करके काम किया, तो मैं तो हूँ होर ज़्यादा खुश हाँ कि मैं होर टाइम मिले कि लोगों जावगा वो काम कराँगा, उन्होंने मसले होर समझागा, वो हल समझागा, सरकार को जिम्मेवार ठहरावे, सरकार तो सवाल पूछांगे, सरकार को कहेंगे करो जी, जे नहीं होता असं दस दें ऐ कर लो जी. लोगों को कहेंगे भी अपने जिहड़े तुसीं कहिंदे सी भी सारे हल हो जाने, आप देखते हैं किन्ने दिन लगते ET टीचर पक्के होने. वेरी इंपॉर्टेंट एंड मेक्स मी हैप्पी टू सी समवन हू हैज़ अ मॉडल इन प्लेस टू होल्ड द पार्टीज अकाउंटेबल.
And Smith, so you know, you have been working for Punjab any day to. I see you as a leader. And mere hisab naal ek leader ho hunda jo irrespective of position, of the vision, je is tarike naal nahi tha, you know, you follow the path B, C, D to achieve your vision, right? So jo thodi ek vision si, jo vision tusi present kiti, jo tusi vision lokaan nu dikhai apni, how are you still going to achieve that? Because I'm sure you have a plan in place. Dekho, तुसी अमरगढ़ जाओ, अहमदगढ़ जाओ, तुसी पिंड पिंड जाना, लोग तुहानू कहणगे कि साडा मन बनिया सी, तां ही साडे सिटिंग एम एल ए नहीं आए, साडा मन बनिया सी कांग्रेस के खिलाफ वोट पानी, क्योंकि बदलाव नू वोट पानी, अते अच्छी गल है, लोग सोच के बैठे सी कि आ पार्टी बदलाव दे लियाएगी, चंगी गल है, आप पता कहने लियाए, पर जिहड़ी मैनू वोट पई है, तुसी पिंड पिंड जाके पुछोगे, लोग कहणगे कि यार ये मुंडा वधिया, ये मुंडा उहनू मौके दो, ये मुंडा ठीक है, ये मुंडा चंगा, तुहानू हर पिंड चों बंदा कहेगा तुसी हुण कैमरा लैके चले जाओ. वो क्यों कह रहे हैं? मैं उन्होंने की सवार है? कुछ भी नहीं. मैं तो आसान मानता कि मेरे वर्ग के बंदे की सपोर्ट करना इन्हें, उन्होंने मैं वापस नहीं मोड़ सकता. मैं तो उन्होंने वास्ते जिन्ना आवाज चुका उन्ना घट है, उन्होंने जिनी लड़ाई लड़ना उन्ना घट है. पर मैं उन्होंने एक गल कहता जब मेरे कोई ताकत नहीं, मैं तद भी आवाज चुक रहा. जब मेरे कोई ताकत नहीं, मेरे कुछ नहीं, मैं तद भी लड़ाई लड़ रहा. मेरे दिल के अंदर दर्द रहा कि पंजाब बेरोजगारी देश तो दुगनी होगी, तो शहरों में जी गरीबी है वह पिंडों नालों दुगनी होगी. साडे पिंडां विच साडे खेती मजदूर का कोई पुछदा नहीं. साडे किसान की एक MSP का है, वो सेंटर कदे भी वापस ले सकता, फिर उन्हें करना की है? साडा पानी खत्म होता जा रहा है. जो मैं ऑक्सफोर्ड पढ़ता सीगा ते मेरी सारी डेजिटेशन पंजाब दे पानी उत्ते सी. मैं पंजाब दे पानी नाल, पंजाब दे जमीन हेठले पानी नाल, पंजाब दे समाज नूं, उहदी राजनीति नूं, उहदी इकोनमी नूं समझण दी कोशिश की कि वह किस तरीके जा रही है, उहदे की हल ने. मैं तो चाहूँगा कि हल लागू होण. ते इह ना इह एक मैं थोड़ी गल दसदा, तुम्हें मेरे तो बड़ी इंट्रस्टिंग चीज़ पूछी कि हूँ मेरे को मॉडल हैगा. मैं लगता है कि जी इलेक्शन है ना, एक विआह के इवेंट वाग है. ओके. तो सारे नचण गावन आ जाते कुछ दिन वास्ते. जी राजनीतिक सफर है, जो समाज में बदलने का सफर है, ये बड़ा डूंगा तो बड़ा लंबा सफर है. बिल्कुल. जो आम आदमी पार्टी की जित हुई है वो पिछे जनवरी तो फरवरी 2022 की जित नहीं हो, वो पिछले 7-8 साल का संघर्ष है. वो दिन रात का कम है. जो मैं कम करना मैनू पता, वो मेरी जिंदगी का संघर्ष है. मैनू पता ये मसले ने, इन्हों के हल कढ़ने, इन्हों के हलों नाल समाज में थोड़ी होर बराबरी आएगी, हर इंसान थोड़ा होर आजाद महसूस करेगा, लोगों के घर रोज़गार होएगा, औरतों उन्होंने हक मिलने, साड़ी किसानी खुद मुख्तार हो सकती, साडे व्यापारी लगेगा असं पंजाब तो पंजाब छड़ के जाने की लोड़ नहीं, पंजाब व्यापार कर सकते. बहुत लोग कहते हैं कि पंजाब च इन्वेस्टमेंट लिया, इन्वेस्टमेंट लिया. मैं तो सोचता जो पंजाब छड़ के इंडस्ट्रियल भज रहा पहले उन्हें पूछ लो भी तू ना जा, तेरा की कर लिए. बिल्कुल. वो जो आप हक दे पावे तो आप कहने कि राजनीति कामयाब है. तो वह सब कुछ करने वास्ते सफर है, जो ताकत है वो वास्ते बड़ा लंबा सफर है, जो ताकत नहीं वो वास्ते भी लंबा सफर है. तो यह इलेक्शन का एक इवेंट है. मैं तो खुलेआम स्पीचा बोलिया 800-800 लोगों की, मैं कहता जी देखो तुम नहीं वोटा पानिया ना पायो, मैं थोड़े सामने खड़ा, संघर्ष लिया खड़ा, तुम भी लड़ो, मैं भी लड़ा, पंजाब बचा, पंजाब में मुड़ सुरजीत करना. जो तुम एनालॉजी दी ना विआह वाली, मेरे दिमाग एक चीज़ है कि जो अपना नैरेटिव है ना, हूँ एक मैं एग्जाम्पल दिना, एक न्यूज़ चैनल है उन्होंने मलोट की कोई कवरेज कर रही थी, तो उन्होंने क्वेश्चन लिखा हुआ सी कौन बनेगा मलोट का किंग. तो मैं थले कॉमेंट किया कि किंग किवें हो सकता एक पॉलिटिशियन. उस तो बाद चलो एक सैक्सिस ऑफकोर्स है बिकॉज हूँ जो सिटिंग MLA मतलब एक लेडी एक वूमेन है, पर चलो जो नैरेटिव उन्होंने दिखाया कि कौन बनेगा मलोट का किंग, राइट? तो मेरे हिसाब में जो नैरेटिव इतों मतलब ये किंग बन गया या जित गया, उस नैरेटिव तो लैके आप किवें दिखा सकते हैं कि जो लाइक ना जो पार्टी जीती है उन्होंने 5 साल की एक रिसपोंसिबिलिटी मिली है, दे हैव द पावर बट वही विद ग्रेट पावर्स कम ग्रेट रिसपोंसिबिलिटी वाला काम है. तो आई थिंक वो नैरेटिव थोड़ा घट है कि 5 साल की रिसपोंसिबिलिटी मिली है. नैरेटिव ये है कि 5 साल हूँ वो बस राज करेंगे. देखो यार जो प्रैक्टिकली देखिए तो कोई किसी तरह राज नहीं करता. मैं तो अपने घर में देखा, मेरे फादर साहब 10 साल MLA रहे, इंडिपेंडेंट जिते से, उन्होंने 308 किलोमीटर दी सड़क एक विधानसभा हल्के बनाई. मैं किसी पिंड जाता लोग कहते साडा स्कूल थोड़े फादर बना के गए, साडी धर्मशाला बना के गई, हुण कण टुटी है तुसीं ठीक करा दो. कोई उस तो करके नहीं गया. ओके. उन्होंने 10 साल MLA रहे, 10 साल MLA रहने तो बाद पिंड रहिंदे खेती करदे, कोई राज महल थोड़ी पाया. मैं तो उन्होंने तो एक किला जमीन का एक घर एक गड्डी पॉलिटिक्स तो नहीं आई साढ़े घर, खेती करते से पहले 10 साल MLA रहे, 10 साल MLA शिप तो हटे खेती करन लग गए.
तो राज वाली तो कोई गल नहीं, ये एक कम है तुसी, मैं तो इसनों एक उस कम बार देखदा कि मैं की सेवा कर सकदा यार, मैं की कम कर सकदा, मेरे को तो हजे कितनी ओपरचुनिटी है, पंजाब दी मुश्किलां कोई हल नहीं हुई, उन्हां ते कम करांगे, उन्हां दे हल कढांगे। देखो पंजाब दी मुश्किलां आ जिहड़े आपां गाने ला लैणे ना, मेरे कितनी वीडियो ते भी गाने लगे हुए ने आ गया नहीं आ गया पता नहीं की कीते, मैं देखदा मैं सोचदा कि ठीक है इमोशनली आपां कैच कर रहे हैं एक ऑडियंस नूं, पर पंजाब दी मुश्किलां बड़ियां डूंघियां ने। हुण मैं तुहानूं की दसां कि साडी विधानसभा तां साल विच दो वारी मिलदी सी, क्योंकि 6-6 महीने मिलना पैंदा सी, अते पहले दिन ओबीचुरी करदे सी, अगले दिन जो जो अफसरां ने बनाया सी पास कर दिंदे सी। हुण आपां देखांगे कि बदलाव आंदा। सब तो बड़ा बदलाव यह नहीं कि विधानसभा हर 3 महीने ते मिले ते उन्हूं लाइव चला दे, बदलाव यह है, सवाल यह है कि कानून किने लिखा। मैं देखांगा कि कहड़ा कहड़ा एमएलए दा योगदान है कानून लिखण, जां हजे भी केपीएमजी डेलॉयट ग्रैंड थॉर्नटन लिख रही है, कितने आता नहीं कि कोई कारपोरेट पिछे बैठे कानून बना रहा। कदे आप अपने आप सवाल पूछे ने कि जेडे 3 खेती कानून से वो लिखे किने से, पूछिए जाके भी कौन सी लिखा वाला, कोई कारपोरेट तो नहीं थी, जेडे आप अमेंडमेंट लिया किने लिखी से, वो पंजाब के कोई 117 एमएलए कोई एक बंदा खड़ा होकर हाथ कह सकता मेरी लाइन लिखी है अंदर, तो फिर लॉ मेकर ने होता कितने आप अपना काम छड़ के किसी होर नूं तां दे बैठे, तो फिर जो एमएलए की कर रहा है वो बेचारा तो SHO DSP पटवारी चुल जाए, क्योंकि उन्हें लोगों के काम कराने हैं, सिस्टम इस तरह का मैनेज हो चुका है कि उन्होंने काम कराने हैं। नवीं पार्टी आई, सरकार आई, तो भगवंत मान जी ने गल कही कि तुसी अपने हल्कों च रहना, ये चंगी गल भी है माड़ी गल भी है, ये चंगी गल इस करके है कि वो लोगों की सुनवाई कर पाएंगे, वो लोगों की गल सिस्टम तक पहुँचा पाएंगे, ये माड़ी गल इस करके है कि साडे सिस्टम अंदर जिहड़ियां चीज़ां लोगों के हक से लोगों के अधिकार से वो तुसी लॉ मेकर अपने हल्के बिठा के पूरे कराओगे, लॉ मेकर की लॉ बनाने की जिम्मेवारी है जी, कानून बनाने की जिम्मेवारी वो तो हटा के कराओगे, क्योंकि तुम्हें पता है कि कानून तो असं बना लाँगे अफसरों को कह के, ये जो पटवारियों थाने के काम ने इन तो कराने जरूरी। आप अपने समाज दशकों समझिए, उन्होंने हल खड़ीए, राजनीति कोई एक इलैक्शन का इवेंट नहीं है कि आ जित गया वो हार गया तो आप मुक् गए, राजनीति एक बड़ा लंबा सफर है जे आप अगे लिखे जाना, तो मैं तो अपने आप को बड़ा किस्मत वाला समझदा कि रब ने मैनू इस राह पर पाया। मैं केंद्र सरकार की नौकरी करता, मैं अपनी नौकरी छड़ी, मैं 2051 रिटायर होना सी, मैं हजे 31 साल, तो मैं अपनी नौकरी तो रिजाइन किया इतने, क्योंकि मैंने पता मेरा पूरा पंजाब बेरोज़गार है, मेरे दिल में दिन रात सौंदे उन्होंने बारे सोचता, मैं सोचता कि यार मैं कुछ कर सकता जाके, मैं इंडिया वास्ते शूटिंग करता सी, मेरे एक महीना ट्रेनिंग कर लैंदा सी, खेल के आंदा वापस मन करता सी, पंजाब जावां देश में घुमा होर सूबे में जावा मुश्किल देखा कि तो उन्होंने मैं हल कर सकता। इसी तरीके ना मैं नर्मदा बचाओ अंदोलन गया, इसी तरीके ना बाकी NGOs काम किया, ऑक्सफर्ड गया तो तद भी सोच के गया कि मैं कुछ कर सकता, कि मैं ये मुश्किल थोड़ा बेहतर समझ सकता, कि हल्लाशेरी तो अगे कुछ है। सो मैं तो एक राजनीतिक सफर अपना शुरू कर रहा, तो बड़ा निमाणा होकर बड़ा छोटा होकर लोगों तो सीखागा, लोगों तो समझागा, लोगों की ताकत लोगों को वापस देने की गल है, वो साड़ी लड़ाई सी, तो लोगों ने जिस तरह ठीक समझा उन्होंने किया, हजे तो संघर्ष शुरू है, बड़ा लंबा सफर है। मैं तो आई एप्रीशिएट योर ह्यूमिलिटी एंड योर विजन फॉर पंजाब। एक क्वेश्चन मेरे जहन छ है बहुत देर तो, मैं आई कुड नॉट फाइंड द राइट पर्सन, बट आई थिंक यू आर द राइट पर्सन फॉर दैट। 3-4 साल पहला आई थिंक रघुराम राजन की फॉल्ट लाइन्स मैं पढ़ रहा सीगा, उहदे च ना वो दैट ग्रीन स्पैन ते वर्ल्ड बैंक वो सारा दस रहे थे कि जो डिप्रैशन आया, उस तो बाद एक लाइन सी कि जदों भी कॉमन पब्लिक डीपर इशूज वाल जान लग जाती है ना, उदों सरकार एवें टूल्स यूज करता है कि जिवें ईजी क्रैडिट करता, ताकि उन्होंने डीविएट कर सकन फ्रॉम द मेन फोकस, लाइक फ्रॉम द डीपर इशूज ऑफ देयर स्टेट देयर कंट्री, पंजाबी च आप कह सकते हैं कि मिठी गोली देती, यू नो, ताकि वह डीविएट हो सकन फ्रॉम द मेन इशूज। सो डू यू थिंक ये इत्थे भी होंगे? आई जस्ट वॉन्टेड टू यू नो गैट योर परस्पेक्टिव ऑन दिस की जिमें यू नो वैन यू वर सेइंग कि आ थोड़ी भी रील्स से आ गाने लगे सी, मैंने लगता कि गाने के एंटरटेनमेंट का लेकिन एक सोर्स है, बट यू नो समहाउ इट डीविएट्स अस फ्रॉम द मेन इशू। देखो वो गाने का फायदा यह है कि लोगों को पता चल रहा है वो पिंड तुरै जाता क्योंकि लोगों वास्ते भी जरूरी है भी साडे आया भी पुरथले आया बिंजू की कला आया कि नहीं आया ठीक है, नहीं तो उन्हें किसी ने देखना नहीं। दूसरी गल है कि तो हमें आप यार तो बड़ी नॉर्मल जी चीज़ है, मैं भी गाने सुनना तुम भी गाने सुनते हो, गाने से मिलियन मिलियन व्यू होंगे ने, कम की गलों से 2-3 हज़ार व्यू होंगे ने, तो बंदे को पता चल जाता है भी गाना लाना पो, कम की गल तो नहीं बोल सकते हैं,
एंड विच अपना लोगों तक पहुँचना भी तो है, मेरे को 22 दिन ने तो मैं 1,80,000 वोटर को पहुँचना। मैंने लगता है कि जिनी कांग्रेस की इंडिकमेंसी मेरी सीट पर सी, मैं इस पार्टी की असल सोच न, मैं देश के संविधान की असल सोच न लोगों तक ले जा पाया तो इन्ने लोगों को अपने जोड़ पाया। ये मैंने लगता है कि ये मैं सब तो बड़ा कॉन्फिडेंस ही दिता कि यार बहुत कुछ होता है, दुनिया बदली जा सकती, पंजाब बदलिया जा सकता, लड़ाई लड़न की गल। मैं बड़े लोगों को मिलता से, उन्होंने गल रखता से, वह कहें यार ठीक है, हाँ ठीक है, क्योंकि तुम लोगों तक जाओगे, उन्होंने गल करोगे, उन्होंने समझाओगे तो सब कुछ समझेंगे। जितने तुम गल कर रहे हो फ्रीबी की तो लोगों को गुमराह करन की, देखो इतने भी दो गल्लां अलग अलग ने। पहली गल ये है कि आप समझिए कि सरकार टैक्स लेंदी है, सरकार लोगों का पैसा इकट्ठा करती है। ईवन एडम स्मिथ जो जिन्होंने आप कैपिटलिज्म के फादर कहने, वो भी कहते हैं कि एजुकेशन, हेल्थ केयर ते सड़क, ये तीन चीज़ा सरकार करे, प्राइवेट ना हो। कैपिटलिस्ट दे वल्लों ये चीज़ आनी बहुत बड़ी है, ठीक है, ये वेल्थ ऑफ नेशंस लिखा उन्होंने। तो इहदा मतलब की है, मतलब वो भी समझते सी कि ये चीज़ा प्राइवेट करेगा तो ये लोगों के बेसिक हक ने जोड़े उत्ते पिछड़ जाएंगे। अपने समाज के अंदर लोगों को मालन्यूट्रिशन कि आप आटा दाल तो दे रहे हैं, आटे दाल के नाल कार्बोहाइड्रेट आ जाता, पर तुसी 5 साल तो छोटे बच्चे हो देखो जिहड़े 68% मालन्यूट्रिशन है। आप अपने किन्ने बच्चे मालन्यूट्रिशन के कारण बड़े उन्हों का मानसिक डिवेलपमेंट नहीं हो पाती। जिहड़े बच्चे आप सुपर पावर बन की गल कर, जे 5 साल तो छोटे बच्चे आप पोषण ही नहीं दे सकते, कि सुपर पावर की गल करते। मैं तो इस गल की बड़ी लड़ाई लड़दा, मैं चाहना कि कल्ला आटा दाल ना हो, दालां भी हो, सब्जियां भी होर चीज़ा भी हो, क्योंकि न्यूट्रिशन बहुत जरूरी है, कल्ला कार्बोहाइड्रेट ना कम नहीं चलने वाला। एब्सोल्युटली। सो कुछ कुछ चीज़ा जी आप सरकार कहने भी हूँ, कौन लेके आया आटा दाल स्कीम, पीडीएस सिस्टम कौन लेके आए, कांग्रेस लेके आई थी, MSP तो सरकारी खरीद कौन लेके आई थी, कांग्रेस लेके आई, राइट टू इन्फॉर्मेशन, राइट टू एजुकेशन कौन लेके आया, कांग्रेस लेके आया, जो केजरीवाल साहब ने दिल्ली इंप्लीमेंट किया वो कागज़ ने तो कांग्रेस ने लिखा सीगा, पर वो कर पाए कुछ हद तक। आप देखते पंजाब किमें करते हैं, 12,700 पिंड किमें करते हैं, तो मैं चाहूँगा कि हो जाए, आप तो चाहते हैं कि हो जाए, आप और चाहिए की है, गोल सेम है, बिल्कुल गोल सेम है, जो हो जाए तो बहुत वाइया, जो नहीं हो पाएगा तो आप आवाज चुका ऐ कर लो जी, अकाउंटेबल ठहराव। पर कलियाँ एजुकेशन तो हेल्थ केयर नहीं, हम दूसरे पास जाने कि कले लोगों को ये चीज़ा देकर सारे मसलों का हल है, फिर रोज़गार कितने, फिर किसानी के मसलों का हल कितने, कि बाकी फसलों पर आप MSP सच नहीं दे सकते, कि डिवर्सिफिकेशन की राह पर आप नहीं चल सकते, कि सच्ची 20 साल पंजाब बंजर हो जाएगा, वह हल कि को। हाँ ठीक है, किसान एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद है तो जिंदाबाद रहेगी, पर मैं चाहना कि इस नारे की जो आप गल करिए, आप अगली बार पंजाब की किसानी के हल की गल करिए, पहला आप दिल्ली में गाला कट लिया, फिर आप किसी और गाला कट लिया, तो आप सिर्फ धरना ना दिए, हम आप गल धरने आके बैठे तो बोलिए यार 10 करना किसी पता तो आप कर लेना, किमें आप खेती अगे लेके जाना, किमें आप सब्जियों उगाने अगे लेके जाना, किमें आप किसानों उन्हों का हक देना, किमें व्यापारियों के हथों हक लेके किसानों दवाने। मेरा कहना यह है कि लड़ना तो किसी को माड़ा बोलना बड़ा आसान है, किसानी अंदोलन की जो जित है उस जित को असल में लोगों के हक की जित बनाना जरूरी है, तो किसान एकता जिंदाबाद हो, किसान मजदूर एकता जिंदाबाद हो। हुण आप कर पाने, तुसीं भगत सिंह की आप गल कर दें, आप उस गल नूं किन्नी डूंगाई ना कर रहे हैं। बाबा साहब भीम राव अंबेदकर ने साडे देश का संविधान लिखा, उस संविधान ते चलने वाली पार्टी है कांग्रेस। मैं बाबा साहब भीम राव अंबेदकर का आप बहुत बड़ा फैन हाँ, तुसीं उन्हां दी किताबां पढ़िया होणगियां, एनालिशन ऑफ कास्ट पढ़ी हो, तुसीं उन्हां दी समझ देखो समाज नूं लैके, वो गल करते हैं समाजिक बदलाव लियाण वास्ते राजनीतिक बदलाव लियाण दी लोड़ है। आप राजनीति क्यों आए हैं कि आप समाजिक बदलाव लिया पाईए। आप भगत सिंह की गल करते हैं, आप भगत सिंह की सोच की गल करते हैं कि भगत सिंह को कि मसलों के हल वो हल किमें करने लागू। आप लड़ाई लड़ी है, कली पीली पग की लड़ाई ना लड़ी है, क्योंकि बहुत लोग तो यह कहते हैं कि पग भगत सिंह चिट्टी बनते थे, कुछ लोगों ने रंग पीला कर, आप थोड़ा बहुत भी रिसर्च करिए कि भगत सिंह पग कि रंग की बनते। आप असल की गल करिए कि भगत सिंह की सोच की सी, लिखता की सी, कि आप इंप्लीमेंट कर रहे हैं या कली फोटो ला रहे हैं, क्योंकि फोटो तो असं बड़े दिनों तो लाई। मैं चाहना कि फोटो भावें ना लो, भगत सिंह की सोच की राह पर चल ली, क्योंकि जे पंजाब बचाना है तो हुण बहुत जरूरी है, जे आ मौका भी आप गवाता तो आप नहीं कर पाव। आई लव्ड हाउ यू सेड
ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਵੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਲਈਏ ਕਿ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਪੱਗ ਕਿਹੜੀ ਬੰਨਦੇ ਸੀਗੇ। ਇਟਸ ਅ ਅਗੇਨ ਬ੍ਰਿਲੀਅੰਟ ਐਨਾਲੋਜੀ ਐਂਡ ਟੋਟਲੀ ਅਗਰੀ ਵਿਦ ਯੂ ਔਨ ਦਿਸ ਕਿ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਇਨ ਬਿਕੋਜ਼ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਯੂ ਨੋ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਸਲੀ 'ਚ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਯੂ ਗੋ ਟੂ ਦਾ ਲਿਟਰੇਚਰ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਐਜ਼ ਆਈ ਸੈਡ ਕਿ ਬੀ ਆਰ ਅੰਬੇਦਕਰ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਲਿਟਰੇਚਰ ਲਿਖਿਆ, ਜੋ ਓਰੀਜਨਲ ਲਿਟਰੇਚਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹੀ ਵੀ ਕੈਨ ਯੂ ਨੋ ਟਰੂਲੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਕੀ ਸੀ। ਬਿਕੋਜ਼ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵਰਕਸ ਹੈ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਹਿਸਟਰੀ ਬੁੱਕਸ 'ਚ ਉਹ ਕਾਫੀ ਫਿਲਟਰਸ 'ਚੋਂ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਟਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ। ਰਾਈਟ, ਅਗੇਨ ਬ੍ਰਿਲੀਅੰਟ, ਲਵ ਦ ਯੂ ਨੋ ਹਾਊ ਯੂ ਸੈਡ ਕਿ ਪੱਗ ਕਿਹੜੀ ਬੰਦੇ ਸੀ ਉਹਦੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਲਈਏ। ਸਮਿਥ, ਕੁਡ ਯੂ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਥਰੂ ਆਲ ਦ ਵਰਕਸ ਦੈਟ ਯੂ ਹੈਵ ਡਨ ਥਰੂ ਦ ਈਅਰਸ ਐਂਡ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਗੋਨਾ ਕੰਟੀਨਿਊ ਟੂ ਡੂ ਦੈਟ, ਕੁਡ ਯੂ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਿ ਇੱਕ ਮੇਨ ਲਾਈਕ ਨੋ ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਅਰਾਈਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਯੂਥ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਨੇ, ਅਧਿਕਾਰ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਨਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਗਲਤ ਰਾਹ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਤਿਆਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਬੜਾ ਹੀ ਇੰਥੂਜ਼ਿਆਸਟਿਕ ਯੂਥ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬੜੀ ਜਾਨ ਆ। ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੋਰ ਲਓ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੋਰ ਲਓ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੈਂਗਸਟਰ ਬਣਾ ਲਓ। ਕਿਉਂ ਬਣਦਾ ਇਨਸਾਨ, ਕਿਉਂ ਚੱਲਦਾ ਉਸ ਰਾਹ 'ਤੇ? ਕਿਉਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੀ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਕਿਸਾਨੀ ਡੁੱਬਦੀ ਜਾਂਦੀ, ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਕਿੱਥੇ, ਮੈਂ ਕਨੇਡਾ ਭੱਜਾਂ, ਮੈਂ ਕਰਾਂ? ਅਤੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਆਸਾਨ ਰਸਤਾ ਲੱਭਦਾ, ਜੋਸ਼ੀਲਾ ਰਸਤਾ ਲੱਭਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਕ ਦਿਆਂਗੇ, ਤਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਏਰੀਏ 'ਚ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਲੀਡਰ ਮਿਲੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਸਨੂੰ ਸੰਗਤ ਮਿਲੀ, ਉਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਪੈ। ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਰਾਹ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਹਟਾ ਕੇ ਸਪੋਰਟਸ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਹੁਨਰ ਨੂੰ ਚਮਕਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਉਹ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਜਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਜਿਸ ਏਰੀਆ 'ਚ ਹੈ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਿਗਰੀਆਂ ਉੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮਿਲਣ, ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਸਕਿਲਿੰਗ ਨਾ ਮਿਲੀ? ਅਤੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਖੇਤੀ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਆਪਾਂ ਉਹ ਵਪਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ। ਦੇਖੋ, ਦੁਨੀਆ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਦੁਨੀਆ ਅੱਜ ਚਾਈਨਾ ਵੀ ਸੈਲਫ ਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਅੱਜ ਚਾਈਨਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਦੇ ਪਾ ਰਿਹਾ ਆਪਣੀ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ। ਓਕੇ, ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਹ ਸਕਿੱਲਸ ਦੇ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਆਪ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਖੜਾ ਕਰ ਸਕਣ, ਕਿ ਉਹ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਬਣ ਜਾਣ, ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਸਤੇ ਲੋਨ ਦੇ ਪਾ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਉਹ ਲੜਾਈ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਯੂਥ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਸਕਿੱਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਮਾਜ 'ਚ ਮੌਕਾ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ? ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ ਮੁਰਲਾ ਸੇਮ ਏਜ ਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਡੈਮੋਗ੍ਰਾਫਿਕ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਬੜੀ ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਥਿਉਰੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਡੈਮੋਗ੍ਰਾਫਿਕ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਆਏਗਾ, ਇਨ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਇੰਨਾ ਯੂਥ ਹੋਏਗਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰਸੈਂਟ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਯੂਥ ਦੀ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਅੱਗੇ ਤਰੱਕੀ ਵੱਲ ਵਧੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਆਪਾਂ ਵੀ ਸੰਭਾਲ ਲਈ। ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਰਿਐਲਿਟੀ ਦੇਖੀਏ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ। 1980s 1990 ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ ਵੱਧਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਵੱਧਦਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ 2000 ਆਇਆ, ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਦੋਂ 2000 ਆਇਆ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਕੋਨਮੀ ਵਧਣ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਬਰਾਬਰ ਜਿਹਾ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ, ਵਧਣਾ ਘੱਟ ਕਰਕੇ ਇਕੋਨਮੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜੇ 'ਚ ਪੈਸਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਪਰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦਾ। ਜਦੋਂ 2010 ਆਏ, ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਇਕੋਨਮੀ ਵਧੀ ਉਹਨਾਂ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਘਟਿਆ। ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਵਾਲੀ, ਮਤਲਬ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਪੈਸਾ ਵੱਧ ਰਿਹਾ, ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਤਾਂ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ 'ਚ ਐਂਟਰ ਕਰਨ ਲੱਗੇ? 45 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ 2019 ਹੋਈ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ। ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ 6 ਗੁਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਹੈ, ਚਿਲਾ ਦਿਕਸੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ 6 ਗੁਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਰਿਹਾ, ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਦੁੱਗਣੀ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਸਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਯੂਥ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਯੂਥ ਨੂੰ ਅਪੋਰਚੁਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗਾ, ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਆਪਾਂ ਉਹ ਅਸਲ ਡੂੰਘੇ ਮਸਲੇ ਦੇ ਹੱਲ ਵੱਲ ਵਧੀਏ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੋਚਦਾ, ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀ ਸੋਚਣ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚਣਾ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਕਿ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਆਉਣੀ, ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਨ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਰਿਹਾ, ਆਪਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਨ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਰਹੇ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਦਰਦ ਬੈਠ ਰਿਹਾ, ਸਾਡੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਮੈਠ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਨ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤੋੜ ਦਿੰਦੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋਸ਼ ਦਿੰਦੀ ਵੀ ਯਾਰ ਕਰ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ, ਆਹ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਚੱਕਤਾ ਤਰਤਾ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਯੂਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਤਾਂ ਆਇਆ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਯਾਰ ਇਸ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਉਮੀਦ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ
जे मैं ये मसले समझदा इन्हां दे हल समझदा मेरे सिर ते बहुत बड़ी जिम्मेवारी है कि मैं समाज चलाने वाले लोगों को रिसपोंसिबल रख सकां, आवाज चुक सकां, कह सकां भी इहदी पहरेदारी कर सकां भी आ हो रहा है कि नहीं हो रहा। क्योंकि जे आपां नूं महसूस हो रहा है कि यूथ दे अंदर ये दर्द है तो आप जानते हैं कि आह दर्द पूरे पंजाब दे यूथ नूं महसूस हो रहा है तो अपनी ये भी जिम्मेवारी बनती है ना कि आप इस समाज का हिस्सा होंगे वो लड़ाई लड़िए आप कही हल कटो यार नहीं निकलता चलो फिर किमें करिए बैठ के डिस्कस कर लेना सरकार तुम चलाओ कोई गल नहीं आप क्ढ़ी दसे पांच साल बर्बाद थोड़ी करने। मैं वो वाले लोगों नहीं है कि जोड़ा हूँ ये सोचूंगा कि सरकार आ गई आप पांच साल बाद चक देंगे तर देंगे ज इन खिलाफ़ माहौल। मैं वो वाले लोगों चाँ जोड़ा पंजाब के यूथ का एक दिन बर्बाद नहीं होने देना चाहता। मैं इन्ने साल इसलिए मेहनत की कि मैं कुछ भला कर सकता तुसी मेरे नाल लगे वो लोग देखना जो मेरे नाल जुड़े वो तुम दसनगे कि इन्ने साल में मैं कदे किसी का कोई नजायज़ काम नहीं किया किसी ने मैं तो कदे कोई मैं तो वो चीज़ा च ही नहीं पिया जो लोग ताकत कहते हैं। मेरे फादर साहब 10 साल MLA रहे एक गनमैन नहीं साढ़े घर तुसी मेरे घर बैठे हो पंचकूले मैं किराए पर रह रहा मैं दिल्ली रहा नौकरी करता सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी छड़ गया इंडिया वास्ते खेलता मैं छड़ गया मैं ऑक्सफोर्ड पढ़िया मैं कितने भी जाके कम कर सकता सी मैं वापस पंजाब आया मैं इतने कम करना है ये मुश्किल मैनू दिख रही है मैं आइडेंटिफाई कर पा रहा मेरा दिल इस मुश्किल को देखता यदा हल कटना तो ये हल मैं कट के रहा ये मुश्किलों का हल कट करा मैं अपनी जवानी नाल नहीं खड़ सकता कितने खड़ा जाकर मैं पता उन्होंने मन च की दर्द है मैं पता उन्होंने बदलाव में वोट क्यों पाई है पर यह मेरा काम बनता ना कि मैं भी उस गल की पहरेदारी देव कि हाँ भाई ईटी टीचर पक्के हो गए नहीं अच्छा क्यों करना अच्छा वो 30,000 करोड़ देगा सैंड माइनिंग वाला मैं तो लभ रहा वेट कर रहा कि 30,000 करोड़ सैंड माइनिंग चाहे क्योंकि पंजाब की सैंड माइनिंग सिर्फ 1200-1500 करोड़ आ सकता है ये झूठ है बोलना सिर्फ एक लोगों को दस के कहना लियावे उन्हें होना थोड़ी कितने होर थां है जितों 30-37,000 करोड़ आ सकता मैं वेट कर रहा कि उन्होंने करे उस चीज़ उत्ते लड़ाई लड़ी है साल काम किया कितों लैके आना लोगों को जाके दसागा लोगों को जाके बोलेंगे कि आ थोड़े हक ने जाके लिए आप ये 5 साल का मौका भी वेस्ट ना होना चाहिए जे आप जवानी के नाल खड़ गए पंजाब की किसानी के नाल खड़ गए पंजाब के व्यापारी को पंजाब तो भजना दिता तो आप हर चीज़ ना खड़ गए ये तो बड़िया छोटिया गल्ला ने कि आ चकता धरता असल लड़ाई पंजाब नूं बचाने की लड़ाई है तो मेरे जीवन हजे तो लड़ाई शुरू हुई है हजे तो बड़ा लंबा सफर है। ये जो कोलैबोरेटिव अप्रोच है ना थोड़ी आई डोंट थिंक आई हैव सीन एनी पॉलिटिशियन विद दिस काइंड ऑफ अप्रोच। मैं जिन्हें भी इंटरव्यूज किए वास दम कि यू नो वाई नॉट मूव अहेड विद द कोलैबोरेटिव अप्रोच जिवें हुण एक पार्टी जित गई चिल यू कैन कॉन्ट्रीब्यूट टू द यू नो टू द डिवेलपमेंट ऑफ पंजाब एंड जिवें तुसी लाइक नो एंड आई डोंट थिंक आई हैव सीन एनी पॉलिटिशियन हू इज इट ओके इफ आई कॉल यू पॉलिटिशियन नहीं नहीं दस जो इन्ने डीपली साइकोलॉजी नू समझता है ऑफ द पब्लिक ऑफ द पीपल ऑफ द वोटर ठीक है मैं किसी नू इन्ने गहराई नाल इशूज नू या यू नो व्हाट अ पर्सन गोस थ्रू जिवें तुसीं कहा कि जो आप बोलते हैं वह सिर्फ कहने लिए होंगे कि दसन लिए होंगे कि इन वोट पानी इन क्यों नहीं वोट पानी बट देयर इज समथिंग डीपर इनसाइड दैट दैट मस्ट हैव हैपेंड। मैं पिंड जांदा सी ते किसी पिंड 800 बंदा वो पिंड ने बंद ने मैं बुलाया वो बैठ के मेरी गल सुन रहा है उस तो 51 वोटा निकली अब बवराज खड़ा इन पता मैं कहता सी आप 18,000 तो उपर वोट नहीं पाती क्यों नहीं पैंती क्योंकि यूथ जोड़ा है ये बदलाव मंग रहा है ये कहें यार देख लिया ये सुन मैंने इसलिए आता जी कहते ये मुंडा बहुत वधिया ये बंदा चंगी गल्ला करता है ये सच बोल रहा है ये इंसाफ की गल करता है यही गल करता जो असं करते हैं मैं लोग आए कहते जी लड़ाई असं लड़ना चाहते ना तो वही लड़ना है पर मैं कहते लेट आए तुम 22 दिन पहला क्यों आए तुम इस पार्टी क्यों आए मैं क्या इस पार्टी में इस करके आया जो क्योंकि ये पार्टी देश के संविधान की पार्टी है जे देश को बचाना है तो गरीब के नाल खड़न वाली पार्टी को बचाना पेगा देश की डेमोक्रेसी को बचाना पेगा तो सैकुलरिज्म को बचाना पेगा ये सर्वसम्मति नाल सर्वसांझे विकास की लड़ाई है इतने वंड तोड़ करन वालों को हराना पेगा कुछ लीडर गलत हो सकते हैं कुछ बंदे गलत हो सकते हैं पर मैं सोच वास्ते लड़ना है तो मेरी ये सोच की लड़ाई है उस सोच के खिलाफ लड़ाई है जो इस देश को बनना चाहती है सानू तोड़ना चाहती है मैं इस करके खड़ा तो मैं थोड़े मुश्किलों समझदा इदा मेरे दिल दर्द है जब मेरे कोई ताकत नहीं सी मैं इसकी लड़ाई लड़ रहा सी तुसी जो ताकत दोगे तुम्हें महसूस होएगा कि उस 10 गुना ज्यादा लड़ांगा उन्होंने जिनी ताकत बख्शी उन्होंने जिन्ना मान बख्शे मेरी तो पूरी इलेक्शन लोगों ने लड़ी है जिन्ना खर्चा होया लोगों ने दिता मैं लगता किन्ने लोग आके मैं कहें यार तू लड़ तू कर
क्योंकि अच्छे मैं एक समाज की एक आवाज़ हाँ, एक यूथ की आवाज़ हाँ, मैनू पता है कि ये मसले ने तो मैं वो आवाज़ किमें ना चुका, मैं किमें शूटिंग करता रहा, मैं किमें सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी नौकरी करता रहा, मैं किमें पढ़ा कि मैं ऑक्सफोर्ड तो पढ़ लिया कि हूँ मैं वर्ल्ड बैंक नौकरी ले ला, मैनू तो पता है कि मसला है, मैनू पता है हल करना बहुत जरूरी है, मैं क्यों ना आके उसकी लड़ाई लड़ा, मैं इस करके लड़ना है। मैं जानता सी कि हालात पर मैं भी सोचता सी कि मैं तो अपनी जिंदगी जो पाया संघर्ष ना पाया, लोगों जावगा विचरना मुश्किल समझागा, मैनू बहुत कुछ सीखने मिलेगा। उस वे राजनीतिक जीवन की शुरुआत है, बहुत लंबी लड़ाई लड़ांगे। मेरी एक सोच है कि जो कुछ गलत हो रहा है, इफ यू आर न्यूट्रल उस पॉइंट पे, इट मींस यू आर साइडिंग विद द ऑपरेसर, यू आर साइडिंग विद द पर्सन हु इज और द ऑर्गेनाइजेशन और हूएवर इज डूइंग द रॉन्ग थिंग। एंड आई थिंक तुसी वही सेम गल दसी, यू नो, हाउ कुड आई हैव टेकन अ जॉब इन वर्ल्ड बैंक और हाउ कुड आई हैव कंटिन्यूड माई सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब जो ये सब हो रहा है। एंड अगेन अप्रीशिएटिंग, वेरी कमेंडेबल थिंग कि यू डिड नॉट साइड विद योर ऑपरेसर बाय बीइंग न्यूट्रल, यू केम हियर, यू केम बैक टू द रूट्स एंड यू वांटेड टू डू समथिंग फॉर, एंड यू स्टिल वांट टू, यू हैव स्टिल हैव अ लॉन्ग वे टू गो फॉर पंजाब। स्मिथ, सो यू नो, जो मैं क्वेश्चन पूछा कि वॉट्स द बिगेस्ट प्रॉब्लम दैट यू कुड आइडेंटिफाई, आई थिंक जो आंसर निकल के, इट्स अनएम्प्लॉयमेंट, राइट? सो चलो, एक देयर इज ऑफ कोर्स एन एलिमेंट ऑफ पॉलिसी मेकर जो ये चेंज कर सकता है, बट डू यू थिंक लाइक इंडिविजुअल्स कलेक्टिवली यू एंड आई कैन चेंज समथिंग? बिल्कुल, समाज में हर इंसान का रोल है। पहली गलत समझिए कि आप सारे पॉलिटिशियन हाँ, ओके, या वी ऑल आर लीडर्स, बिल्कुल, वी आर ऑल पोलिटिकल एक्टर्स। ये सोचना कि मैं इस गल पर कमेंट नहीं करा, यह भी एक पोलिटिकल एक्शन है। ओके, ये सोचना कि हूँ मैं ताकत आ रही है, इन्हों की हवा चल रही है, साइड कर लाँगा, भी पोलिटिकल एक्शन है। वो खिलाफ करना भी पोलिटिकल एक्शन है। जो आप समाज चाँ, आप कुछ भी कर रहे हैं, आप एक पोलिटिकल एक्शन कर रहे हैं, समाज की ताकत से उस चीज़ का प्रभाव है। आप अपनी इस गल की जिम्मेवारी समझिए, चुप रहना इज ऑल्सो मैसेज, इज ऑल एन एक्शन। तुम हज़ार बंदे की आवाज़ में 1,00,000 बंदे हावी होते रहे हो ना, चुप रह गए। हूँ आप यूथ हाँ, अपने को एनर्जी है, आप लड़ सकते हैं, तो आप क्यों ना पंजाब के हक की, पंजाब के इंसाफ की लड़ाई लड़ी है, जो कि बेरोज़गारी की लड़ाई है, जो कि पंजाब के यूथ में वो बेसिक फैसिलिटी दवा की लड़ाई है कि मेरी पढ़ाई कितने है, मेरा हेल्थ केयर कितने है, मेरा हस्पताल कितने है, मेरी माँ क्यों बीमार है, उसको पैसे क्यों नहीं, मेरे बापू क्यों कहता भी किसानी डुबी पी है, पानी निकलता, वह हल क्यों नहीं, हर व्यापारी पंजाब छड़ के क्यों भज रहा है। ये अपनी लड़ाई है। हुण इस लड़ाई में आप लड़ना चाहते हैं, दिमाग ला के हल कढ़ना चाहते हैं, सिस्टम में जाके बदलना चाहते हैं, ज अपने घर बैठना चाहते हैं, जन छड़ के जाना चाहते हैं, हर चीज़ एक पोलिटिकल एक्शन है। ये आप जो भी करा, आप एक एज अ पोलिटिशन ही कर रहे हैं। मैं तो चाहना कि पंजाब का एक एक यूथ अपने हाथ से रिस्पोंसिबिलिटी लाए। सिस्टम बदलने की गल है ना, उन्होंने बड़ा अच्छी सोच न एक सिस्टम बदलने की गल की है। हूँ आप नवी बनी सरकार को जिम्मेवार ठहराने, आप हकों की पहरेदारी करते हैं, आप हकों की लड़ाई लड़ते हैं, पुराना ट्रडिशनल पोलिटिशन बिल्कुल नहीं। मैं एक नवी पोलिटिक्स करना चाहना, मैनू पता है कि यही पॉलिटिक्स है जिन्हें पंजाब का बदलाव आ सकता है। ना तो मैं कोई ताकत वास्ते इलेक्शन लड़ रहा, तो ना ही कोई पैसे कमाने से लड़ रहा था, दोनों चीज़ों में कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है। ताकत मैं करूँगा, है कि ताकत यही जान लेना कि कोई ताकतवर नहीं है, मैं आज़ाद हाँ, तो मेरे को सब कुछ है, इस तो कोई ताकत ही नहीं हैगी। आप यूथ को आज़ाद कराना भी, तू अपने हक ले यार जाके, कौन है फिर ताकतवर, किसकी ताकत है, डंडा किसका चलूगा, चलना नहीं चाहिए डंडा, किसका किसका भी नहीं चलना चाहिए, वो कंसैप्ट ही खत्म करना। तो आप सारे पॉलिटिशन आ गए, सारे ताकतवर, इसे ताकत का या पैसे कमाने की कोई इच्छा नहीं है, बहुत जरिए ने, मैं आज भी बहुत कुछ कर सकता, पर मेरा दिल ये है कि मैं इस राह पे कुछ करा, दिल ये है कि पंजाब की मुश्किलों का हल कढ़ा। स्मिथ, ब्रिलियंट आंसर। तो मैंने एक फिलोसफी फॉलो करना स्टोइसिज्म, और एक प्रिंसिपल है कि यू कंट्रोल एवरीथिंग दैट इज इन योर कंट्रोल, जो तुसी कंट्रोल कर सकते हो, राइट? मेरे एक्शंस, मेरे वैल्यूज, मेरे इमोशंस, मेरे रिएक्शंस टू थिंग्स, राइट? वो मैं पूरे तरह कंट्रोल करने चाहिए है, और मैं अपनी मास्टरी हो जाएगी। जो चीज़ा मैं कंट्रोल नहीं कर सकता कि दूसरे बंदे का की रिएक्शन होएगा, या इलेक्शन का वो लिए तो मैं लोग मैंने वोट पाएंगे कि नहीं, ठीक है, तुसी या मैं, इफ आई एम कंटेस्टिंग, मेरे हाथ से कि मैं अपनी विजन दिखावा, मैं लोगों की मदद करा, वोट पाएगी या नहीं वो मेरे हाथ से नहीं, राइट? तो यू कंटेस्टेड इलेक्शन नाउ, डू यू थिंक एवरीथिंग यू कुड डू That was in your part. Did you do that? देखो, मैंने बहुत लोग कहते सी जो मैं गया कि थोड़िया स्पीचा बड़िया
ਹੱਲ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵਿਚਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਬੜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਮ ਬੰਦੇ ਹੋ ਯਾਰ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਨਮੈਨ ਵਗੈਰਾ ਭਜਾਏ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਨਾਲ ਚਾੜੋ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਕੇ ਬੰਦਾ ਆਇਆ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਠੋਕੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਮੁਰਲੇ ਨੂੰ, ਓਪੋਨੈਂਟ ਨੂੰ, ਖਿਲਾਫ਼ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੱਢੋ ਕਮੀ ਉਹਦੀ, ਤਿੱਖੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਦੇਖੋ, ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਚਕਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਨਾ ਤਲਵਾਰਾਂ, ਉਹ ਸਭ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਚੱਕਣ ਲੱਗਿਆ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਦਰਦ ਕੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਦਰਦ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਦਰਦ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਣ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ, ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਕਰਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਨਾਰੇ ਲਾ ਦੋਗੇ, ਉਸ ਨਾਰੇ ਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਉਹਦਾ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਕੀ ਅਸਰ ਹੈ। ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦਿਖ ਰਹੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਕੱਢਣੇ, ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਲੱਭਣੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਕੱਢਣੇ। ਖੂਨਗਾ ਕਿਵੇਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ, ਸਾਰਾ ਸਮਾਜ ਉਹਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ, ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਥ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਹੱਲ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ। ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲੋਕ ਮੂਹਰੇ ਲੱਗ ਕੇ ਚੱਲਣ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਹ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਫੈਸਲਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਕਰੋ, ਆਪਾਂ ਪਹਿਰੇਦਾਰੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਆਪਾਂ ਵੀ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਆਹ ਵਾਲਾ ਥੋਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜੀ ਐਂ ਕਰ ਲਓ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਇਆ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਹੁਣ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਐਂ ਕਰ ਲਈਏ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਿਓ ਆਪ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਰਾਉਣਾ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਹਰ ਪਿੰਡ ਦੀ ਤਾਕਤ, ਹਰ ਵਾਰਡ ਦੀ ਤਾਕਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਉਹੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 'ਚ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਫੈਸਲਾ ਲਊਗਾ ਕਿ ਬਨਵਾਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਇਨਸਾਫ ਐਂ ਹੋਣਾ, ਜਾਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਬੈਠਾ ਕਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਲਊਗਾ ਕਿ ਰਸੋਈ ਪਿੰਡ 'ਚ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਕਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਵੀ ਰਾਜ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਫੈਸਲਾ ਲਏਗਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਫੈਸਲੇ ਲੈ ਸਕਦਾ ਨਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ, ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਿ ਸਾਰੇ ਆਏ ਅਤੇ ਨੱਚੇ ਗਾਏ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਦੇ ਗਾਣੇ ਲੱਗੇ ਅਤੇ ਮੁੱਕ ਗਿਆ, ਜਰਨੀ ਹੈ, ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹਦਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉਸ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਪਾ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਆਪਣੀ ਚੰਗੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਪਾ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਜਿੰਨਾ ਜੀ ਤੋਂ ਪੈਂਦਾ ਪਾ ਲਓ, ਕੋਈ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਥੋੜ੍ਹੀ। ਸਮਿਤ, ਮੇਰੇ ਲਾਸਟ ਦੋ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਮੀਡੀਏਟ ਐਕਸ਼ਨ ਆਫ ਪਲਾਨ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ? ਉਹ ਇਮੀਡੀਏਟ ਐਕਸ਼ਨ, ਹਜੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਸੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜਨਗੇ, ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਯਾਰ ਤੇਰੀ ਸੋਚ ਨਾਲ, ਤੇਰੇ ਕਿਰਦਾਰ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਖੜੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਵਕਤ ਪਿੰਡਾਂ ਜਾਊਂਗਾ, ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਹਲਕੇ ਜਾਊਂਗਾ, ਬੂਥ ਬੂਥ ਜਾਊਂਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਇਹ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਲੜਦੇ ਰਹਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿਵੇਂ ਲੜ ਰਹੇ। ਐਂਟੀ ਇਨਕਿਵੈਂਸੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜੇ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਟੈਸਟਮੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਹਾਊ ਯੂ ਕੁਡ ਐਕਚੁਅਲੀ ਰੀਚ ਆਊਟ ਟੂ ਦਾ ਪਬਲਿਕ ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟਿੰਗ ਔਨ ਦੈਟ। ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਪਬਲਿਕ ਹਾਂ ਯਾਰ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚ ਹੀ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਵੜ ਲਓ, ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਆਫਿਸ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਪਿੰਡ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਕਾਂਗਰਸ ਵਰਕਰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਤੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੁੜਨਾ ਇੱਥੇ। ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਪਈ ਹੈ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੁੜਨਾ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਚਾਰ ਨਹੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣੇ। ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਫੋਨ ਸਵਿੱਚ ਆਫ ਕਰ ਲਿਆ, ਇਹ ਕਾਂਗਰਸ ਵਰਕਰ ਦਾ ਦਿਲ ਦੁਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਮੰਨਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਮੈਂ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਉਸ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਡੇਢ ਘੰਟਾ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਹਰ ਘਰ 'ਚ ਵੜ ਗਿਆ, ਘਰੋਂ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ, ਕਿਸ ਦੇ ਘਰੇ ਬੈਠਿਆ, ਉਹਦੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਚਾਰ ਰੋਟੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਖਾ ਲਈ, ਇੱਕ ਉਹਨੇ ਖਾ ਲਈ, ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਦੋ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਖਾ ਲਈਆਂ। ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਉਹਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਸਮਝੀਆਂ, ਕਰਦੇ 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 ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕੁਰਸੀ ਚੱਕੀ, ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਜੋ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਿਆ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਦਰਦ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹ ਵਾਪਸ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੈ ਗਏ, ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚਾਹ ਪਿਲਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਮਿਠਾਈ ਖਿਲਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੇਰੀ ਸੋਚਣਾ ਖੜੇ ਯਾਰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਸਿੱਖਿਆ ਹੋਊਂਗਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਐਡ ਕਰੇਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਭਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਾਕਤ ਕੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਸੀ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਗਨਮੈਨ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸਦਾ ਨਾ, ਕਿੰਨੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਇਵੈਂਟਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਦੀ ਬੱਸ ਚੜ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਸਮਝਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਆਮ ਆਟੋ ਫੜ ਲਈਦਾ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਈਦਾ। ਮੈਂ ਸਾਈਕਲ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਪੰਚਰ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਠੀਕ। ਕੋਈ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਖੇਤੀ ਕਰ ਰਹੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ 10 ਸਾਲ MLA ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਪਿੰਡ ਰਹਿ ਰਿਹਾ, ਖੇਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਦੀ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਜਰਨੀ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ,
देश वास्ते खेलना छड़ के नहीं आया, अं अपनी सेंटर की नौकरी छड़ के नहीं आया। ये लड़ाई हजे शुरू हुई है, हजे तक अगर देखो होता क्या। वेरी एक्साइटेड कि होने वाला है इसमें। मेरा लास्ट जो क्वेश्चन है एक एक्चुअली रिक्वेस्ट है कि यू नो इफ यू कैन टेल कि हाउ ऑल ऑफ अस कैन कॉन्ट्रीब्यूट टू योर विजन, या फिर यू नो व्हाट वुड बी योर एडवाइस टू एवरीवन हु इज वाचिंग कि जो जो तुसी विजन दिखाई है अपनी हाउ कैन वी कॉन्ट्रीब्यूट। देखो मैं पंजाब के हर यूथ नू ये कहना चाहूँगा कि आप हल्ला शेरी चक देंगे तर देंगे बंदूकों तलवारा गैंगस्टर इन तो बचिए। आप साड़ी बेरोज़गारी साढ़े माँ बाप की जो हालत है साड़ी किसानी की जो हालत है साढ़े व्यापार की जो हालत है आप हल किमें कड़ने उसकी लड़ाई लड़िए। ये साढ़े सारे की लड़ाई है, ये थोड़ी भी लड़ाई है मेरी भी लड़ाई है, कोई भी पार्टी सरकार च है कोई पार्टी सरकार तो बाहर है, ये अपनी सारे की लड़ाई है। आप सारे चुप रह के भी राजनीति चा आप सारे राजनीति करके भी राजनीति चा मेरे पल जो होएगा मैं जिन्ने जोगा होऊंगा थोनू इन्ना जरूर महसूस होएगा कि जिस तरह मैं पहले काम कर रहा है पहले पिछे बैठ के काम कर रहा है किसी को पता नहीं चल रहा है तो हूँ थोड़ा थोड़ा पता चल जाया करेगा ड्राइवर सीट हूँ ड्राइवर सीट पर थोड़ा पता चल जाया करेगा। पर मेरा जो दिन है मैं वो यही लभ रहा कि पंजाब दी मुश्किलां की ने तो उन्हें चंगे हल की ने लोगों किमें जाना है किमें विचरना किड़ियां किड़ियां मुश्किलों समझना उन्होंने की हल कड़ने ने यह हल कड़ने बड़े जरूरी ने कलिया मुश्किलों के नारे देने जरूरी नहीं है। खेती कानून आप हरा लेने हूँ आप पंजाब की किसानी जिताई है कली दिल्ली के खिलाफ लड़के किसानी नहीं जितनी पंजाब की एग्रीकल्चर इज स्टेट सबजैक्ट पंजाब की सरकार MSP भी दे सकती है कोल्ड स्टोरेज भी बना सकती है कोई कानून भी बदल सकती है पंजाब की सरकार लोगों को किसानी का हक भी दे सकती है उपज बढ़ाने दी पॉलिसियां भी लेके आ सकती है पानी बचाने दी पॉलिसियां भी लेके आ सकती है डिवर्सीफिकेशन भी करा सकती है दालों ते तेल बीजा ते सब्जिया ते फ्रूटा ते सरकार कोई भी सुविधा किसानों को दे सकती है। साडा व्यापारी पंजाब छड़ के क्यों भज रहा है असी इहदा हल करिए बल्कि ये छड़िए कि बाहरला किवें आऊगा साडी जवानी नूं रोज़गार किवें देना है साडे सरकार दे हथ है। मैं उम्मीद करदा सरकार इस नूं करेगी माफिया राज नूं खत्म करेगी निजी जेबां जा रहा पैसा सरकार दी जेब च आऊगा सरकार उहनूं डिवेलपमेंट ते लगाएगी उस कम की पहरेदारी करांगे अपने सारे दी हक्कां वास्ते लड़ाई लड़ांगे। I'll be following your journey very closely, Smith. Thank you, brother. And thank you so much for your time, Smith. बहुत ही अगेन मैं नहीं देखा है मेरा पॉलिटिशियन जो है ना डीपली प्रॉब्लम्स नू दे साइकोलॉजी ऑफ द पीपल लिविंग इन पंजाब ने समझता है। Appreciating all you have done for Punjab. Thank you for your service. And very excited, very look forward to whatever you have in the store for Punjab. Thank you so much, Smith. Thank you, brother. Amazing meeting.